आज हम बात करने वाले हैं स्पीति वैली के बारे में और स्पेसिफिकली काजा के बारे में। ये पूरी वैली मिलियंस ऑफ इयर्स पहले टीथीज ओशन के अंदर थी और इसका एविडेंस दिखेगा वैली में मिलने वाले फॉसिल्स में। पानी गायब हो गया और यहां पे रह गई सिर्फ सैंड। 1847 में लद्दाख और स्पीति को टेक ओवर किया गया था कश्मीर के डोगरा राजास के द्वारा। कुल्लू और लाहौल दोनों को ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर ले लिया गया। फिर 1960 में लाहौल और स्पीति दोनों को एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बनाया गया। ऑल्दो ये एक डिस्ट्रिक्ट तो है, पर लाहौल और स्पीति बहुत डिफरेंट है। लाहौल है ग्रीन, स्पीति है बंजर। एक है ड्राई, दूसरा हाई ऑल्टीट्यूड डेजर्ट। स्पीति वैली में आपको प्रिडोमिनेंटली बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस दिखेगा ड्यू टू इट्स प्रॉक्सिटी टुवर्ड्स तिब्बत।